क्या हुआ जी? क्यों रुक गए इन बैम्बू को देखकर? अरे मधु, इन बैम्बू से हम एक अच्छा सा घर बना सकते हैं। हाँ, आज तक ईंट पत्थर और पतरे का घर सुना था। अब ये बैम्बू हाउस, ये क्या है? वही तो, बैम्बू हाउस ही क्यों? वही तो, वो तुम लोगों को वक्त के साथ पता चल जाएगा। और एक दिन तेज भीषण बारिश आती है और साथ में भयंकर सैलाब से पूरा गांव डूब जाता है। सभी के घर बर्बाद हो जाते हैं, लेकिन मोहनलाल का बैम्बू हाउस वैसे का वैसे ही रहता है और वो पानी में फ्लोट होने लगता है, यानी कि तैरने लगता है।